श्रीनगर के रानीहाट के नए थाना के ग्रामीणों की ओर से कर्णप्रयाग रेलवे परियोजना का विरोध लगातार जारी है। ग्रामीण रेलवे विभाग के खिलाफ आंदोलित है। पूर्व कैबिनेट मंत्री दिवाकर भट्ट ने धरना स्थल पर पहुंचकर रेलवे प्रभावितों को अपना समर्थन दिया। इस दौरान प्रभावितों ने सरकार और रेलवे विभाग के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। आंदोलनकारियों ने चेतावनी दी है कि अगर 30 जनवरी तक उनकी मांगों को पूरा नहीं किया गया तो वे रेलवे परियोजना का कार्य बाधित करेंगे। देखिए, इनकी पहली मांग ये है, जायज मांग जिसको कहते हैं, इससे जो अफेक्टेड लोग हैं, जो रेल स्टेशन यहाँ पर आ रहा है, उससे जो प्रभावित लोग हैं, उनको कंपनसेशन मिलना चाहिए दोनों स्थिति में, लैंड का भी और पारिवारिक जो सर्विस का है। जो सरकार का नियम भी है कि किसी योजना से अगर कोई प्रभावित होता है तो उसके एक बच्चे को उसमें रोजगार दिया जाएगा, तो देना चाहिए। उत्तराखंड के श्रीनगर से मोहन की रिपोर्ट, आई-स्टार 24 न्यूज। खबरों में बने रहने के लिए आप हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, साथ ही लगातार अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को जरूर प्रेस करें।